قيمة قيمتي تعريف الذي بھی میں خاص طور سے ہم کتب القیمہ کو آ کے دیکھتے ہیں اور یہاں بھی ہمارے وقت کی بات ہے کہ ہمارے درمیان عظیم کتابیں ہیں اس سے ہم زیادہ سے زیادہ استفادہ کریں اور لائبریری کو اس حیثیت سے بنائیں کہ انسان پڑھے اور آگے اس سے استفادہ کریں کتابیں انسان کے لیے گلدستے کے مانند ہیں اور کہا جاتا ہے کتب بستان العلماء علماء اور دانشور کے لیے کتابیں یا لائبریری بستان جیسے ہم باغوں میں جا کے گھومتے ہیں اچھے اچھے پھول اور پھل دیکھتے ہیں اسی طریقے سے جو مومن کی نشانی ہے کہ عالم اور عالم دوست مومن یہ نہیں کہ پڑھنے سے کوئی رغبت ہی نہ ہو اسے مومن نہیں کہا جاتا مومن سب خوش ہوتا ہے یعنی اسے علم کا اس طریقے سے مزہ آتا ہے کہ اگر کتابوں میں اس کو چھوڑ دیا جائے کتابوں میں اچھی اچھی کتابوں میں تو پھر آپ دیکھیں گے کہ اگر وہ صحیح معلوم مومن اور علم دوست ہے تو پتہ ہی نہیں چلے گا صبح ہوئی کہ رات ہوئی اور وقت گزر گیا اس کے مطالعے میں وقت پتہ ہی نہیں چلے گا اسی طریقے سے قرآن ہمارے لیے کہ جس میں ہمارے لیے عظیم المرتبت شاہ قدامت تبارک تعالیٰ نے کوشش کرنا چاہیے اور جو صاحب بصیرت ہیں جو صاحب علم ہیں اس میں غوطہ لگاتے ہیں قرآن میں فیہا بطون قرآن میں بطون ہے فیہا سبع بطون اس میں 70 بطون ہیں یعنی جیسے جیسے انسان علم کی منازل کو طے کرتا جائے گا اور اس کے بعد سے قرآن کی طرف راغب ہوگا تو اسے پتا چلے گا کہ ہم کس عظیم المرتبہ کتاب سے روبرو ہیں جو خدا بندے تبارک و تعالیٰ جس نے کائنات کو بنایا ہے وہ ہم سے محبوب ضرور ہے تو خدا بندے تبارک و تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی ہے ہمارے درمیان مسجد لوگ موجود ہیں تاکہ آپ کی صاحب ہیں حافظ صاحب ہیں امانہ صاحب اور تمام علماء اور تمام دانشوران بیٹھے ہیں خدا بندے تبارک و تعالیٰ توفیق دے کہ ہم ان سے زیادہ استفادہ کریں اور اچھی سوچ پیدا کریں اس لیے کہ یہ مدرسہ انسان کے شعور کو منور فرماتا ہے العلم نور یغذب اللہ فی قلب من یشاء علم نور ہے خدا بند تبارک و تعالیٰ جس قلب کو دوست رکھتا ہے اس میں نور عنایت فرماتا ہے خدا میں توفیق دے کہ ہم ان علوم سے استفادہ کریں اور اپنے آپ کو بدلنے کے بڑا بڑا الحمد للہ حضرات وقت بہت کم ہے اور بہت سارا کچھ جانا ہے اور یہ ہمیں ڈاکٹر صاحب جی کہتے ہیں جیسے ہم لوگوں کو سننا ہے اور اس کے بعد رکھنا ہے ارے ہمارے درمیان بڑے اس بات چند منٹ کے لیے آن لائن مولانا ڈاکٹر صاحب کار کی تقریب کر رہے ہیں اور اس کے بعد ان شاء اللہ ڈاکٹر صاحب آپ کو مخاطب ہوں گے ہلو چلیے بسم اللہ بولیے خدمت میں
Thank you.
वाक्या और हमारे प्राणों से अग्नि प्रताप के लिए प्रताप और हमारे हमारे इस मदरसे के लिए नाम हमारे Thank you.
फारसी के उनका प्रोफेसर है मोहसिन प्रोफेसर मोहम्मद आदिल हुसैन साहब जनाब इस्माइल साहब हमारे सेक्रेटरी जनरल माजरत चाहता हूँ आपके बहुत से जो अहम शख्सियतें और गुजाइश पर मौजूद के नाम से मैं ज़्यादा वाकिफ नहीं तो अपनी बुजुर्गवारी से माफ कर दीजिए कि इससे ज़्यादा नाम नहीं जैसे कहा आपके भाई साहब से दो घंटे पहले हम हाजिर हुए हैं आपके शहर और मसाला अभी मैंने यहाँ आने से दो मिनट तीन मिनट पहले हमारे किशन साहब ने मुझे एक नज़र और मखदूदात की बताई मुझे फारा था कि ये लिस्ट मिल जाती व्हाट्सएप में कहा था कि मैं व्हाट्सएप पर भेज रहा हूँ लेकिन मुझे व्हाट्सएप पर उपलब्ध नहीं मिली। दूसरी यह है कि हम एक किताब आपको देना चाह रहे हैं और कोशिश ये थी कि वो किताब को मैं 15-20 किताबें यहाँ आप लोगों के दरमियान दूँ वो भी मैं उनके देर से पहुँचा लेकिन किसी तरीके से उसका इंतजाम मैं आज रात तक किया कर देता मेरे पास 1400 से ज़्यादा मौजूद और सबसे ज़्यादा मेरे पास 82 के मौजूद जब मैं फर्स्ट ईयर MBBS में था 1968 पहले मैं ही बता दूँ कि आप लोग को इमाम की विलादत मुबारक हो और ये भी अजीब इत्तेफाक है कि आज मेरा भी यौम पैदाइश व्हाट्सएप पर देख रहा था कि मुझे कोई 30-40 साल के जो है क्या भी पहली अजीब बात है कि मैं हाजिर हुआ हूँ अपने दोस्त प्रोफेसर आबिद साहब के साथ और एक खूबसूरत चीज हमने अभी देखी जो मेडिकल लड़कियाँ जहाँ पर उनको ट्रेन किया जा रहा था और फिर मुझे सुलेमानिया में तो डॉक्टर सुलेमानिया है तो वो कसस मुझे याद आ रहा कि जब हजरत सुलेमान ने अपना दरबार सजाया तो हर एक मौजूद ने अपना तोहफा पेश किया तो जब एक झुमका आता है तो उसको अपने हाथ पे रखते तो वह सवाल करता है यार तुमको सबसे बड़ा तोहफा किसने दिया हजरत सुलेमान सोच में रहते हैं सोचने की बात मैंने दिया मुझे जो कुछ मिला था ये चिट्ठी का फॉर्म मैंने तुम्हें पेश कर दिया लोग तो अपनी हैसियत से अपने मुताबिक दिए हैं मैंने तो सब कुछ तुम्हारे दरबार में निकाल दिया तो कहने का मतलब ये है कि ये जो सुलेमानिया है जिसकी अभी मैं हिस्ट्री भी जान रहा था थोड़ा सा प्रोफेसर साहब ने बताया और थोड़ा सा हुजरतुल इस्लाम मुराद साहब ने बताया था देखिए हमारे अंदाजे के मुताबिक मेरी तहरीर के मुताबिक इस वक्त तकरीबन 13 से 14 हज़ार मखदूदात वाले सभी में हिंदुस्तान में भारत में मौजूद हैं मैं 6 दिन से यहाँ पर हूँ और 6 शहरों में हूँ तो मुझे हैदराबाद में एक खानखा ले गया गया वो खानखा थी लाओबारी साहब की और मैंने देखा कि 6 दफात में बड़ी मंकूश हालत में हजारों से किताबें और सदा तसव्वुफ के मखदूदात पढ़े स्पिनर जो था जो जिसने जो दिल्ली कॉलेज का प्रिंसिपल था तो मैं इंडिया ऑफिस लंदन में उसका एक लेटर देखा
लेटर लिखता है 1861 म्यूटिनी और गदर के चार सभा के इस कौम को अपने आबाव अजदाद के मुहिम काम और कारनामों को हिफाजत से रखने का सलीका है। आज दिल्ली फुटपाथ पर सड़कों पर हजारों मुब्तला अहम तरीन नुस्खे बिखरे पड़े हैं। मैं इस्तेदा करता हूँ ब्रिटिश गवर्नमेंट की मलेका से कि मुझे 2000 या 2500 रुपये दिए जाएं, तो मैं इन चीज़ों को खरीद कर जो 1 रुपये 2 रुपये में बिक रहे हैं इंग्लैंड रवाना कर सकूँ। और आप जानते हैं कि स्पीकर वो शख्स है जिसने सबसे ज्यादा यहाँ से किताबें रवाना की जर्मन और इंग्लैंड को। ये तो हमारी फिक्री गिरफ्तारी। तो मैं हर ये कर रहा था कि जब मैं बस के रेलवेज में था तो मेरे पास एक नुस्खा, तो मैंने सोचा कि क्यों ना नुस्खों को जमा किया जाए। और आज मेरी लाइब्रेरी में 16-17 हजार किताबें हैं टोरंटो में। मैं मखदूतात के बारे में कुछ जानता हूँ और मखदूतात से सिर्फ जमा वही नहीं करता बल्कि पूरा इस्तेमाल करता हूँ और बहुत सी चीज़ें लिख कर रखता हूँ। अभी हमारी एक किताब आ रही है जो बालमुकन जैसर पर है। ये मिर्जा मालिक का शागिर्द है। मिर्जा मालिक के हदूद में जो तकरीबन मिर्जा मालिक के 1600-1700 हदूद फारसी और अरबी के फारसी और उर्दू के हमारे दरमियान मौजूद है। इसके 5 हदूद इसके नाम पर है। ये इतना बड़ा दीवान मेरे पास है और उसके हाथ का लिखा हुआ। मैं आपको बताऊं कि अभी मैंने साहित्य अकेडमी पे करने पर इसी हफ्ते कल मैं उनके से बात कर रहा था कि मोनोग्राफ भी उनको दिया है 140 रुपए का। 3 कसीदे इस बुलंदशहर हजरत अली कृष्णा। अगर आप देखें उन कसीदों का क्या मियाद जो कभी मंजर आम पर आ नहीं सकते। रजा गुप्ता ने एक छोटी सी किताब इंतखाब की, इंतखाब ने हमारा बेड़ा पार कर दिया। उन्होंने किसी किस्म का मजा नहीं, यानी उसकी मांग, उसकी नाक, उसकी यानी मनकबतें सब निकाल करके इंतखाब में एक एजेंडा काम करता। हर शख्स अपने अपनी फिक्र, अपने मजहब, अपने एजेंडे के तहत जो इंतखाब करना चाहता है इंतखाब करता है। महदूते की सबसे बड़ी अहमियत यह है कि इंतखाब तो अपनी जगह पर रहेगा लेकिन महदूता पूरी आपको दास्तान सुनाता है। क्या इसमें निकाल दिया गया, क्या इसमें ऐड किया करोड़ों रुपए की डॉलर्स की आप इमारत बना लें लेकिन अगर एक मखदूते का कागज रिप्लेस हो जाए तो फिर उसको रिप्लेस हो जाए। मैं इस चीज को मानता ही नहीं कि इस तरह जो बेतवज्जो होती है। मैं तो पूरे आजाद लखनऊ को आपके जो है सवालिया हरा देता हूं कि अगर कोई एक शख्स लखनऊ का चाहता कि मीर तकी मीर की खबर का निशान बाकी रहे तो जुमेरात के दिन जुमे के दिन हफ्ते में एक मरतबा जाकर वहां पर एक लकड़ी काट कर मैं बता देता कि मेरे साथ की खास है। शर्म की बात, मखदूतात तबाह होते हैं। मखदूतात करने के लिए जो है मैं जो एक शख्स हूं जो फुल टाइम काम करता हूं जो अपनी जिंदगी से जुड़ा हुआ हूं, मैं जब 1500 मखदूतात की निगरानी कर सकता हूं तो क्या दूसरे लोग 50, 100, 200, 500 मखदूतात की जिम्मेदारी नहीं कर सकते। मैं खानखान में भी कर ये गुफ्तगू कर रहा कि अगर घंटों 4 घंटे अपनी जिंदगी से बिताने हमारे पास वक्त ही नहीं होता। वक्त तो जिसके पास बहुत होता है वही कहता है वक्त नहीं। हम 7 दिन के लिए आए हैं, एक दिन अहमदाबाद के हैं, एक
हैदराबाद में है, एक दिन लखनऊ में है, एक दिन रामपुर में है, एक दिन अलीगढ़ में है, कल हम आपके जो दिल्ली में थे आज आपके मेहमान में। और शायद आप वक्त मिले तो मैं रात में आकर आपकी मकबूलता को देखूँ अगर आप लोगों के पास वक्त है। कि महत्वता इतनी अहम चीज है कि एक स्टूडेंट अगर उसमें इंटरेस्ट लेना शुरू करे और उसका पैटर्न बना, सबसे पहले बड़ी चीज होती है कोच महत्वते का नाम पहला स्टेप मुझे मालूम है। यही ताज्जुब की बात है कि सुलेमानिया के मकबूलदार का मुझे एक हफ्ते कम तक पता नहीं था, जबकि मुझे चप्पे चप्पे गांव गांव के मकबूलदार का पता था। इस वजह से कि शायद इसकी उस तरीके से पब्लिसिटी नहीं हुई जिस तरीके से होना चाहिए था। हमारे पास बहुत से उलमा आते हैं हमारे मुल्कों में, किसी एक आलिम ने भी हमसे नहीं कहा कि सुलेमानिया में हमारे पास आपके 250 से ज्यादा मकबूलदार। तो सबसे बड़ी चीज जो ये मजहबों में जो लड़ाइयां हो रही, जो ये फिरकों में जो गुफ्तगू चल रही है, जो ये पुराशोर दुनिया हो गई है, उसकी एक ही वजह है इग्नोरेंस। एक शख्स दूसरे शख्स के बारे में जानता है, वो फिरके वाला समझता है आपके फिरके में तो पूरी आपके नाम कान है, उसको मालूम ही नहीं कि किताबों में आपके क्या जखायर है, क्या गुरु है, क्या जखीरा है, क्या कुरान मजीद की गुफ्तगू है, क्या हदीस की क्या मौला अली फरमा रहे हैं, क्या चाहता मासूमीन का मैसेज है, नहीं मालूम। तो उसने यूसुफ का तक हम कुएं में बंद रखे थे। हमको चाहिए कि इसको ना सिर्फ बाजार से बल्कि पूरी दुनिया के बाजार में तो मखतूतान रखना बहुत जिम्मेदारी का काम है। और इस पर ये सबसे आसान और सबसे अजीम काम आसानी इस वजह से है कि आप बैठिए मखतूते को सामने रखिए एक मेज पर, आपको सिर्फ एक रोटी और एक पानी की जरूरत है गिलास की, और उसको पूरी तरीके से देखिए, उसका एक छोटा सा इख्तिबास बनाइए कि ये मखतूता जिसका पहले सफर को इसका नाम ये है, इसके इतने सफात हैं और इसमें आपके जो है ये फारसी जबान में, ये अरबी जबान में, ये उर्दू जबान में है, इस पर ये लिखा गया है, बस इतना आप दे दीजिए। आप हमको सिर्फ घोड़े की नाम दे दीजिए, हम घोड़ा भी दरियाफ्त कर लेंगे, बल्कि एक मैदान एजेंट का नक्शा भी आपको बता दें। अगर आपका काम ये कि हम तक वो चीज पहुंचे तो मखतूता की खोज, ये जो आपके दो कमरों के पीछे हमारे जो जखीरा है, ये ऐसा जखीरा है इट्स प्राइसलेस। अगर ये चीज होती किसी कंट्री में नॉर्थ अमेरिका के, तो एक पूरा चर्च इसको जो है आपके एफिलिएट करता और इसके विजिटर्स होते और इसका आप देखते डिजिटलाइज होता, इसके लस लस से इस्तेमाला होता। तो कोच पहले जरूरत है तो बताया जाए इसमें क्या है। दूसरी चीज जो इसका इख्तिबास है कि उलमा बैठे हमारे पास, प्रोफेसरों की कमी नहीं, उलमा की कमी नहीं, आप हर आलिम को चार मुस्लिम दे दें, कहीं केस का जरा देखते पास इसकी आप तलखीस दे दीजिए, तो फिर ये होगा कि तलखीस मिलेगी। हम मानिए बेयार की तरह से बेचैन है कि बाज मखतूतात की हम तो तलाश है लाखों तरीके से। अभी आपके भाई साहब जो हैं प्रोफेसर हसन अब्बास साहब ने हमारे लिए एक फंक्शन रखा था रामपुर में, तो सबसे पहले मैं जाकर मैं वहां पर तकरीर करने से पहले मुनीर अकबराबादी का, क्योंकि मैं पूरा आपके दीवान शाया कर रहा हूं और ये बताने की कोशिश कर रहा हूं कि मुनीर को तो पूरी सजा मिली, इस पारिवारिक तक भेजे गए, लेकिन आजादी के जो अपराध हैं उसमें मुनीर की कहीं रोशनी नहीं। इस वजह से कि हमने नहीं बताया मुनीर वो शख्स है हमारे पास गालिब के ताबून से, आप जानते
जानते हैं कि फसल का तो जिक्र हो जाता था फसल का, लेकिन मुनीब का जिक्र नहीं मिलता दूसरे। तो मैंने जाकर सबसे पहले वही देखा और उससे कहा कि मुझे जरूरत है, तो मराठ के जरिए दो से दो तीन किताबें मैं जो ये चंद दिनों में आता हूँ, अगर जैसे मेरी आठ दस तस्वीरें वगैरह हो जाती हैं, लेकिन मैं सबसे बड़ा कॉन्सेप्ट ये होता है कि कहाँ पर हम होते हैं और इसको। तो दूसरी चीज ये है, तो तीसरी चीज ये है कि मखतूते को हिफाजत है उसकी तारीफ मामूली चीज साफ करना उसका। आजकल कई इंटरनेशनल एसोसिएशन जो आपको आसानी से आकर ये आपके जो 250 मखतूतात हैं इसको वक्त देंगे, खुद साफ करेंगे, खुद उसको ट्रीट करेंगे, खुद उसकी किताबतबंदी करेंगे, खुद उसको आपके जो है इस कंडीशन में दे देंगे कि आप उसको आराम से और 100 साल तक उसी कंडीशन में आएंगे। तो मखतूते की हिफाजत के दौरान उसकी बाकी से, क्योंकि इसमें फंगस होता है, इसमें कीड़े होते हैं, इसमें दीमक होती है, इसमें मुख्तलिफ कागज के मसाइल होते हैं, और जिस तरीके से ये रखे गए हैं ये हर साल की उम्र में अपनी 15 साल उम्र बढ़ा रहे हैं, यानी ये मखतूता यहाँ पर जो है ये 10 साल जो रखा जाएगा, वो मखतूता जो मैंने अपनी लाइब्रेरी में जिस तरीके से रखा है उसकी 150 साल में उतना ही कागज इसका खराब होगा जितना यहाँ पर 15 to 15 डिफरेंस है, टेम्परेचर की वजह से, गर्द की वजह से, ऑक्सीजन और दूसरी हवाओं की तरक्की की वजह से, ये जरूरी है तो मखतूते की हिफाजत। अब चौथी चीज जो है मखतूते को डिजिटलाइज करना। पूरी ये किताब आप दे दीजिए, मैं आप देख रहे हैं कि अभी मैं अपना कैमरा लेके आया हूँ, क्यों लेके आया हूँ, करता कि हमारी गुफ्तगु की हो जाए और ऐसी कोई चीजें हैं, तो उसमें होता यह है कि आप डिजिटलाइज कर देते हैं। तो डिजिटलाइज का मतलब यह है कि सुलेमानिया में जो पटना में यहाँ पर है 1 करोड़ लोग इस्तेफादा कर रहे हैं आउटसाइड, ये जिसने लिखा है उसके भी तो दर्जा खाली होंगे, ये जिसकी वजह है। आप जाइए देखिए क्या बेकार किस्म के मखतूतात जिनको पढ़कर तबीयत खीन होती है वो आपके कंप्यूटर पर पड़े हुए हैं, मामूली मामूली लोगों की आपकी गुफ्तगु जिनमें ना कोई दम है, ना जिनमें कोई एसेंस है, ना जिनमें कोई आपकी गिरमियत है, ना जिनमें कोई आपकी जो है जुनानियत है, वो पड़े हुए हैं, क्योंकि उनको मिल गया कोई काम करने वाला। तो स्टूडेंट्स आप यहाँ पर हैं 20-22 हैं, एक छोटा सा प्रोजेक्ट बनाकर हफ्तों के अंदर ज्यादा था डिजिटलाइज करना। तो जब ये होगा तो आप देखेंगे कि दरो दीवार से सुलेमानिया की तरफ नुस्खे आना शुरू होंगे, सुलेमानिया की तरफ विजिटर्स का आना शुरू होगा, सुलेमानिया की तरफ स्पॉन्सरशिप बढ़ने लगेगी और यहां पर आप एक नई जिंदगी देखेंगे। इस वजह से कि हर एक मदरसे में मखतूतात और मखतूबात और किताबें नहीं, क्योंकि ये एक वो मदरसा है, वैसे तो मदरसे बंद है, 30,000 से ज्यादा मदरसे हमारे सदर के मुल्क में मौजूद है, हजारों से बंद है, लेकिन हर मदरसे के पास एक किताब है, तो ये फसा नहीं, इसकी तरफ खास तवज्जो की जाए और तवज्जो उसी वक्त होगी जब हम एक गज आगे बढ़े, एक कदम आगे बढ़े, तो आप देखेंगे ये बास नादिर किताबें होती हैं, हैदराबाद रखा है सालारजंग म्यूजियम, सालारजंग म्यूजियम के कुतुबखाने में 50,000 किताब। ये जो दो बड़ी आपके लाइब्रेरियां हैं, एक रामपुर की लाइब्रेरी
जो सतर की लाइब्रेरी थी और एक खुदा दुनिया में अगर सबसे बड़ा क्रेडिट किसी को जा सकता है दुनिया में कह रहा वो खुदा वन नाइटर खुदाबश के नाम पर तो गांव होना चाहिए था, खुदाबश के नाम पर तो यूनिवर्सिटी होनी चाहिए थी, खुदाबश के नाम पर तो आपने जो है
3000 किताबें। ये भला हो इस शख्स का जो यहाँ पर देखता था मेरे दोस्तों में से है सारा, इन्होंने पूरा मटेरियल खरीद लिया नवकिशोर की फैमिली से जो उनके तहखानों में रहता और उसको डिजिटलाइज कर दिया। लेकिन बहुत सा मटेरियल हमारा इंतहा के पास है, इंतहा के चट्टा में लोगों ने अपना बॉक्स, अपना तासुब, अपना एजेंडा, अपनी छोटी सी फिक्र को सामने रखकर वो जुल्म किया कि मैं उनको उर्दू का दहशत का कारण या आपके काम कीजिए, अगर आप नहीं कर सकते तो छोड़ दीजिए किसी को, अगर कीजिए तो इतना से कीजिए सफे एक से सफे 200 तक पूरी तरीके से आइए जिस तरीके से मुसनिफ ने लिखा। आपको हक नहीं होता हम निकाल दीजिए, आपको हक नहीं होता नाम निकाल दीजिए, आपको हक नहीं होता मर्तबा निकाल दीजिए, इतना बिता नहीं, इसके भी जरूरत क्या है, आपको जरूरत नहीं होगी। वो जो लिखा है उसका तो इंडिया और पढ़ने वालों की किसी की जरूरत, तो इंतखाब ने हमारा बेड़ा पार किया। तो इंतखाब को अगर आप कोट कर सकते हैं तो सिर्फ एक ही चीज है कि आपके पास ओरिजिनल मखतूते की जरूरत है, ओरिजिनल मखतूता लाइए, हम वही काम कर रहे हैं। ओरिजिनल मखतूते से पूरी तरीके से आप बना सकते हैं। खुद अभी मैं बता रहा था कि बाद मगर देसर ने कम से कम 6 मस्जिदें जो सिकंदराबाद और भोला शहर में बनी है उसकी तारीख है दुनिया निकाली क्योंकि जब आप एक मखतूते से चीजें इंतखाब करके मजबूर करते हैं तो अब जो कुछ भी रहा वो खत्म हो गया। ये ऑनेस्टी नहीं है, ये किस ऑनेस्टी, ये खयानत। मैं मगरबी जमीन का पड़ा हुआ हूं और 40 साल से बाहर हूं, लेकिन मैं ये कहता हूं कि ये उसूल नहीं है। शेक्सपियर को आप पढ़ लीजिए, वेस्टर्न्स आप मखतूता मैनुस्क्रिप्ट को देख लीजिए, एक लफ्ज भी नहीं हिलता। ये आदत हमने कहां से पाई, नहीं हो कुछ जोड़कर कुछ छोड़कर कुछ तोड़कर कुछ मोड़कर जो पेश करते हैं तो मखतूता आपको सीखेगा कि मैं हूं सनद मैं खुश की हिफाजत वाले बहरा कल उसका थी लेकिन मखतूते के साथ बात की आप लोगों को इसकी पसंद कर रहा हूं। मखतूते
ला इलाहा इल्लल्लाह सल्लल्लाहु मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद का इस वजह से कि गुफ्तगू में चाहता था कि मफूदात की जो अहमियत है और शफाफियत है ना उसकी अहमियत की तरफ तवज्जो की जा रही है खुद वाले सफे में ना उससे फायदा होता है और ये खजाना है जो हम लोगों के दरमियान है और इसको अगर इस तरीके से रखा जाएगा तो इसकी उम्र बहुत कम है और ये खराब हो जाए यह है कि कम अज कम पूरे 250-300 मुस्तार जो कुछ भी हैं उसको चाहें तो एक महीने में डिफरेंस कर सकते हैं उसको चाहें तो 6 महीने से 8 महीने तक तो आप तमीज कर सकते हैं लेकिन बेसिक काम तो शुरू किया जा सकता है जो उसकी जो हिफाजत है यानी इसकी डस्टिंग उसकी जो कई चीज़ें हैं आजकल हर चीज़ से इंटरनेट पर अवेलेबल है किस तरीके से किया जाए और जिस तरह तवज्जो की जाए ये सबसे अहम चीज़ है और आप देखेंगे कि वो एक सकीरा है और एक नेमत है जिसको पूरी तरह से हम इस्तेमाल करें अगर आप लोगों के पास कोई सवाल रखते हैं तो मैं जवाब दे सकता हूँ आपके जहन एक छोटा सा सवाल है मखदूदात का डिफिनेशन चालू अल्फाज में अगर आप बता दें तो बहुत बेहतर मखदूदात को अंग्रेजी में मैस्क्रिप कहते हैं यानी वो चीज जो लिखी है मखदूदात क्योंकि किताब की हिस्ट्री अगर आप देखें तो पहले किताब मुख्तलिफ पहले तो सीना व सीना ही ट्रांसफर होता है उसके बाद से जंग खत की जंग हुआ अल्फाज निकले तो फिर तहरीर बनाए और वो पूरी आपके पास अजीब तरीन हिस्ट्री है कि हैवानों की खाल पर लिखा गया इसके बाद दरख्तों की छाल पर लिखा गया उसके बाद इन लोगों ने बारीक यूँ समझिए कि अब्रेशम के जो कपड़े थे उस पर लिखा गया और फिर जो कागज बना है मैं तो कागज को पहचान सकता हूँ 350-400 साल पुराने कागज तक क्योंकि मैंने दर्श लिया कागज को पहचानने का महबूदे को जो है कागज से भी जाना जाता है कि 20 साल इस तरफ हो गए 20-30 साल बाद का होगा और पास कागजात पर आप देख रहे हैं कि प्रिंट होता है मखसूस हम लोग जो इंडिया में बड़े सभी में रहे हैं एक पेपर आता था तो एक राउंड किस्म का अगर आप महफूदे को आज रोशनी की तरफ देखें तो एक हल्का सा आपको एक हल्का सा रोशनी नजर आएगी तो उससे हम समझ सकते हैं कि ब्रिटिश का पैस किस्म का पेपर है और उससे पहले का जो पेपर था चीन का पेपर था तो पहला बल्दिस्ट तो एक पर जो चीज़ें लिखी गई तो सियाही आमतौर पर जो इस्तेफादा की जाती है पत्थरों लाल पत्थर और दूसरे इस किस्म के कीमती पत्थरों को तोड़कर और उसको केमिकल्स में मिलाकर जो भी होता था रोशनाई बनाई जाती थी तो मखदूदे का एक मसला ये है कि परदादा का मखदूदा फर्श के लिए गेसुदारास का मखदूदा असर आजा बंदे नमाज के सुदरास का एक मखदूदा है मेरा भी आशा इस मेरा भी आशा में ये 36 रुपये का मखदूदा ये हजरत आजा बंदे नमाज के सुदरास की जबान है जो उन्होंने हिंदी में लिखा इसका मैंने सही उर्दू में काम इसका मैंने अंग्रेजी में ट्रांसलेशन इसका मैंने रोमन और देवनागरी में इसको ट्रांसलेटरेशन करवाया तो अब हुआ ये के ये प्रोफेसर साहब उर्दू के स्पीच ना रहा हूँ हफीज फकीर उस्मानी यूनिवर्सिटी के उन्होंने ये जो कोहिनूर है ये कोहिनूर है अगर आप पढ़ें मेरा जो आशक है आ जाएगी इंशाल्लाह 3-4 महीने में तो आप कहेंगे 34 सफ़े में इतनी अजमत हम दो नाथ इतनी कैफियत कौन लिखेगा
तो वो हाफिज खातिर साहब ने प्रोफेसर ने जिनकी मैं बड़ी इज्जत करता हूँ मरहूम हो गए 30-40 साल पहले, उन्होंने कहा जी नहीं ये गेसुदराज की आपके नमाज का मकबूता नहीं है क्योंकि इसमें जो पास अल्फाज हैं ये अल्फाज उनके जमाने में रॉयज नहीं थे। बिल्कुल सही है कि अल्फाज जो इस मकबूते में हमारे पास जानक के हैं अमीनुद्दीन जानक के या इनकी नजर जयपुर के लोगों के जो 200 साल बाद के हैं, उस जमाने में इन लोगों के पास कोई कानून नहीं था। कुरान मजीद सिर्फ तन्हा किताब है जिसमें हक नहीं दिया गया कि कोई लफ्ज को बदले या कोई एराब को बदले या कोई चीज को बदले, लेकिन दूसरी किताबों में ये हुआ कि परपोते ने जो अपने दादा और जद का जो मकबूता नकल किया क्योंकि उस जमाने में संगीत प्रेस नहीं था उस जमाने में, तो उसने वो मतलूक लफ्ज को निकाल कर राइटुल वक्त लफ्ज कर दिया जिससे तबाही करना चाहिए। तो है तो किताब मेरा जुला शफीक की, लेकिन प्रोफेसर फकीर सिपाही सही कह रहे हैं, प्रोफेसर फकीर हफीज फकीर सही कह रहे हैं कि ये लफ्ज 200 साल बाद का है, किस तरीके से जैसे दराज होता है। तो मैंने मुकदमे में लिखा है आप जो कह रहे हैं आप लफ्ज की उम्र पर मकतूते की उम्र तायिन कर रहे हैं, और मैं जो अर्ज कर रहा हूँ वो ये है कि उस जमाने में परपोता कहता था ये तो लफ्ज को मेरे लोग मेरे शागिर्द समझ ही नहीं, क्योंकि आमतौर से ये मकतूता जो है फैमिलीज में चलते थे, खानकाहों में चलते थे, विरासत में चलते थे, और उनका मकसद पब्लिकेशन नहीं था, उनका मकसद अपने शागिर्दों को समझाना था। तो अपने शागिर्द से कहते थे कि ठीक है मैं लिखवा देता हूँ, लिखते चले। तो कहने का मतलब ये तो कहने का मतलब ये है कि मकतूता को हजरत ख्वाजा बंदे नवाज के सुदरास कहते हैं, लेकिन उसमें जो अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं वो उनके नस्ल में जो चंद नस्ल बाद आए हैं, और उसके बाद से तो हमारे पास जो इस वक्त पूरी दुनिया में चार मकतूते हैं, अभी तक मुझे पांचवा नहीं मिला, चार मकतूते जो हैं हर चार मकतूता में कुछ अल्फाज बदले हुए, वो ये बताते हैं कि ये मकतूता यानी एक ही आपके मकतूता जो ख्वाजा बंदे नवाज गेसुदराज ने लिखा है मुख्तलिफ मुकामात पर मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ कातिबों से लिखा गया क्योंकि कातिबों के नाम लिया गया। तो मकतूते की एक स्टडी होती है उससे यूं समझिए खानखाहों में पैसे नहीं होते थे, खानखाहों में दरबार नहीं होता था, खानखाहों में सोने के और चांदी के आपके जो है काशियों में काम नहीं किया जाता था, वहाँ पर तो एक मामूली सा कागज होता था जिस पर ये लोग आपके जो है अपने इस नूर को बेचते, असमत उसकी है, वो जो बड़े बड़े आपके जो है डेकोरेटेड पेपर्स पर जो हुआ वो तो इस वक्त डेकोरेशन है, लेकिन अगर वाणी के लिहाज से अगर कोई चीज़ है तो उसमें ये असमत है। तो मकतूता पढ़ने के बाद मालूम था, और एक चीज़ ये है कि मकतूते को आप उस वक्त तक नहीं समझ सकते जब तक कि उसको देखा है, जब तक कि उसको पढ़ा है, जब तक कि उसकी अजमत को जाना है। तो एक मकतूता जैसे इंशा का हमने के मुख्तारुद्दीन ने जब वो हमारे मौके हैं गुजर गए 30-40 साल पहले, उन्होंने लिखा था कि एक मकतूता यहाँ पर एडनबरा की लाइब्रेरी में है जो सैयद इंशा ने अपने पसीने का शरा लिखा है 150 साल। एक उनकी एक अगर आप इंशा का दीवान देखें तो उसमें एक हजरत अली अलैहिस्सलाम की शान में कसीदा है, उसका नाम है मतरुल मराम, कसीदा की शान अली इब्न अबी तालिब, वो 51 शेर का मकतूता, उसमें 6 ज़बानें निशा ने इस्तेमाल की है, पंजाबी उसमें है, उर्दू उसमें है, अंग्रेजी का भी एक लफ्ज उसमें है, और उसमें उर्दू है, अरबी है, फारसी है, तो वो निशा का कमाल था। फिर निशा ने ये किया कि उसका खुद बैठ कर तशरीफ, यानी 51 शेर की तशरीफ जो है 145 सफ़े में, और इस वक्त वो मकतूता उसका वो मकतूता इस वक्त उनका एडनबरा में
तो मैंने एनापुरा यूनिवर्सिटी को आज तक 20 साल पहले यानी बातचीत कर उनसे कहा कि भाई वो मुझे मैं पूरे अपना बर्दाश्त करूंगा, फोटोकॉपी बनाई जाए। तो उन लोगों ने माइक्रोफिल्म ली, तो उसकी तशरीह जो है फारसी में, क्योंकि ये लोग तो शायद थे उर्दू के, लेकिन फारसी में उनकी आपके रुपये क्या है। तो वो इस वक्त उसमें है, लेकिन उसकी पूरी कॉपी मेरे पास है। तो मकसूदे की दुनिया ही अलग है, मकसूदे की दुनिया अलग है। तो मैं उसकी वजह से मैं उन शख्सों आसपास में शामिल हो गया जो जिसने सातवीं आपकी किताब इंशाअल्लाह की बाहर की नस्ली, वो है उनका कसीदा जो मतरुल मराम मेरे पास देखने का है। ऐसा मालूम होता है कि मुश्तहिदुल वक्त करना जो है कुरान और अहादीस और तारीख इस्लाम की रोशनी में आपके गुफ्तगु कर रहा। तो मालूम ये हुआ कि एक शायर जो शायर मशहूर है उर्दू का, और अगरचे ईशा का शुमार अजीम शायरों में है, लेकिन वो कितनी आपके जो है कुरान मजीद और अहादीस रसूल और इस्लामी तारीख से वाकिफ रहता है। तो शायर का मुकाम बढ़ जाता है, उसके दिल के अंदर इशारा होता है, उसके मुकाम का इशारा होता है। तो मकबूदा बड़ी चीज़ है, मकबूदा हमको चाहिए कि मकबूदात पर हम रोशनी दें। और ये आज का दूँ कि ये रास्ता बहुत सख्त है, इसके लिए आपके लिए कम से कम 20-25-30 साल इस रास्ते पर आपको जो है अपने आप को दिलदार करना पड़ता है, जब जाके आपके नाता पर आपकी नज़र आती है। और हमने मदद की, हर एक मोर को जो है अंजीर खाने को नहीं मिलता, वो किस्मत वाले को मिलता है, वो परिंदा किस्मत वाला है जो अंजीर खाता बाकी सब तो चीज़ें खाते रहते हैं। तो तमाम मुझे को लाना चाहिए इस वजह से कि उनको बहुत बड़ा सवाल है कि किसी शख्स ने कैसी चीज कहती हो और उसको लाएँ तो कमाल होता है। और इस मौसम आज की दुनिया में जहाँ पर खुद खुदशी जो है सबसे बड़ा इनाम है, क्योंकि एक ज़माने में आपसे जो है हमारे मुल्कों में मगरबी मुल्कों में जो कहते हैं वो कहता है कि जो है हाजिर भाई ये लंच पर जो है तुम्हारे लिए लंच का रिश्ता हूँ, मगर हम भी नहीं कहते लंच का रिश्ता है, इसको पता देने वाला। तो कल्चर और तहसील में फर्क है। अगर कोई और सवाल है तो आप करिए, फिर हम आपके जो है सर आपके पास जो ज़ाती ज़खीरा है मखलूकात का, आपने बताया 1400 या 1500 जो भी है, उसको इंटरनेट पर हम लिखना चाहें तो नहीं, वो इस वजह से है कि वो लाखों के सवाल उसमें है, उसको कम अज़ कम आपके जो है 15 से 20 साल मेरे कागजात बहुत ही मखदूश हैं, क्योंकि इस हालत में लिए 20-30% कागज तो ऐसे हैं। और जैसा मैंने प्रॉब्लम बताया कि हम एकदम किताबों को नहीं ले कर सकते, तो मैं उस पर काम कर रहा हूँ। लेकिन मैंने एक काम ये किया है कि मेरी पूरी लाइब्रेरी को मैंने बता दिया है वसीयत कर करके, ये ना मेरी बीवी का है, ना मेरे बच्चों का है, ना मेरे भाइयों का है, बल्कि ये आपके जो है किसी उर्दू कौम का है। तो मैंने भी बना दी है और ये भी बताया है कि इस नॉट ग्राउंड को तब कहेगा आपके लिए गवर्नर, तो वो भी तैयार है मेरी वसीयत है। क्योंकि सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये हुआ है कि जैसे ही वो शख्स हमारा खानदान हमारे साथ होकर संदूक पर बैठ जाते हैं, ना खुद काम करते हैं ना देते हैं, आप देखते हैं कि ये भी मिर्जा नबी का पूरा मिर्जा नबी का पूरा मकतूदात की शक्ल वर्षी है, पूरा दिमाग शामिल है। और पूरा उसकी वजह से क्योंकि मामू सादत मैं ना किसी को काम करने के लिए ना किसी को आखिर बोलने की इजाज़त दी। तो ये मेरी नज़र में सबसे बड़ा जुर्म है, मेरे अल्फाज में बहुत ही संभल के इस्तेमाल कर रहा हूँ और उससे मैं इस्तेमाल नहीं कर रहा, बल्कि मैं समझता हूँ शरीयत के शेर में बात के शेर पर बेटे का हाथ नहीं, शरीयत के शेर में बाप बेटे को शेर नहीं कर सकता, हराम शेर उसी का रहेगा। यह तहसील बंदी जो होती है मतलब की 4 मतलब इसको दे दे 6 मतलब उसको दे दे, यह गलत बात है, हराम है शरीयत के शेर। आप देखिए
سب کی جو کچھ چاہے لیکن آپ شیئر نہیں کر سکتے. اسی طریقے سے آپ شیر پر خالص نہیں ہو سکتے, وہ تخلیق ہے, وہ ہم سے تعلق رکھتی ہے جو ہم مخلوق. تو یہ میرے دادا کا تھا, یہ میرے باپ کا تھا, یہ میرے چچا کا تھا. آئی ڈو اے ڈیم, باپ آپ نہیں ہے, دادا آپ نہیں ہے, یہ عوام کا ہے. تو ان لوگوں نے یہ کیا کہ مردہ پر دست زندہ جیسا بھی چاہے کرنا دے, جیسا بھی چاہے چلا دے. تو ان لوگوں نے یہ کیا کہ اس صندوقوں پر بیٹھ گئے آپ کے سامنے بن کے, نہ آپ کو ہاتھ لگا دیا نہ خود اس سے کام کیا, جس کی وجہ سے دماغ میں ان کا گزار کر لگ گیا. کیا چاہتا ہوں اس گھر کو آگ لگ گئی, اس گھر گھر سے چلا مخلوقات کی جو ہسٹری ہے بہت اثرناک ہے, بہت عبرتناک ہے, بہت دردناک ہے. مگر اب جو کچھ ہو چکا ہو چکا, اب کیا کرنا چاہیے اس طرف توجہ دیجیے, مخلوقات کو بچائیے. اور آپ لوگوں کے پاس اگر وقت ہے تو میں انشاءاللہ جو ہے دیکھتا ہوں اپنی فرصت سے یہ مخلوقات کو آپ کے خاندان کا بتا دوں گا کہ کیا کیا چیزیں ہیں اس میں, آپ کے جو ہے کون سی ایسی چیز ہے جو سب سے اہم ہے. اور مذہب مخلوقات کی میری نظر کہنی چاہیے ہے لیکن جانتا ہوں, لیکن جہاں تک کہ ادبی مخلوقات کا تعلق ہے اس کی پوری ذمہ داری میں لے سکتا ہوں کیونکہ میں کس راستے سے گزرا ہوا ہوں. تو میں مبارکباد دیتا ہوں آپ کو اس بات یہ ربیع آپ لوگوں کے پاس ہے, اور تاکید کرتا ہوں اس بات اس کی ذمہ داری بہت اور اس طرح توجہ دی جائے. اس کے لیے مسئلہ یہ ہے اس کے لیے بہت بڑے کام کی ضرورت نہیں, اس کے لیے بہت بڑی ہمت کی ضرورت ہے, عزم کی ضرورت ہے, محنت کی ضرورت ہے, زحمت کی ضرورت ہے. آپ ایک ہی اچھے سب ہو جائے, آپ ایک قدم تو آگے بڑھے, سو قدم لوگ آ جائیں گے, ورنہ کچھ نہیں ہوگا, دماغ چاٹ جائے گی. اور ہم جب مر جائیں گے ہمارے بچوں کچھ نہیں کریں گے. یہ بھی تو میں آپ کو بتا رہا ہوں, جنریشن کیا ہے, سو ایکسپینڈ, ایک جنریشن میں پانچ جنریشن ہو گئی, اس کے پاس وقت ہے. 25% وقت انسان اس وقت ایک ہی ٹیکنالوجی میں پڑ رہا ہے جو آئی فون ہے, انٹرنیٹ جو 15 سال پہلے نہیں تھا. تو آپ کے پاس وقت تو وہی ہے نا, کیونکہ آپ کی باڈی نہیں, آپ کو سونا ہے, آپ کو کھانا ہے, آپ کو کمانا ہے, یہ تین چیزیں ہمیشہ رہی ہیں زندگی. تو آپ کے پاس ایک چوتھا تھا جس کو فرصت کہتے ہیں, اس فرصت کا نام سپر گیا. شادیوں میں جانا ہے, دعوتیں کھانا ہے, فیملی کے مسائل ہیں. اب وہ جو 3 گھنٹے تھے اس 3 گھنٹے میں 2 گھنٹے پیدل اسٹوڈنٹ اور آپ کے آئی فون نے لے لیا, انٹرنیٹ نے لے لیا, ان کو کیا معلوم تھا کہ یہ بلا 1998 سے جو آ رہی ہے ایسا گھر دے گی. ہر ایک شخص کہتا ہے نو ٹائم ٹائم نہیں. تو اس طرح توجہ دیجیے جوانوں سے پہلے مذہبی مخلوقات کی زیادہ تعداد ہے ہمیشہ ہمارے جتنا بھی جو ہے آپ کے عربی فارسی مخلوقات ہیں زیادہ تر آپ کے بلکہ 90% 85 سے 90% تک مذہب فارسی اور اردو کے جو مخلوقات ہیں اس میں بھی تقریباً 60 سے 70% مذہبی, 15 سے 20% تہذیبی, جس کو مذہبی کیٹیگری میں نہیں رکھ سکتے, جس کو آپ ادب کی کیٹیگری میں نہیں رکھ سکتے. مذہبی اخلاقی ہیں, اسلامی ہیں, اور 15% مخلوقات آپ کے
دنیا بڑی اور بدنا میری نظر میں مخلوقات کا خدا بخش ہونے کی وجہ سے ایک عظیم آپ کی جگہ ہے کہ آپ جب جائیں دس منٹ میں پہنچ جائیں میرے لیے تو یہ بہت شاد و نادر ہو کے آتے ہیں. اسی طریقے سے اس سرزمین پر جتنے مخلوقات اردو تھے اور فارسی تھے, ایران میں صرف فارسی کے ہیں, اردو کے جو مخلوقات ہیں پاکستان کی نسبت یا دوسرے ممالک پر اثر کے تھے بہت سے اور اس طرح اب فارسی کا رواج بھی ختم ہو گیا, فارسی جانے والے بھی کم رہ گئے. لیکن میں کہیں حیران تھا کہ اگر انڈیا کی تاریخ لکھی جائے تو ان کو وہ مخطوطہ کے فارسی ہی پر رجوع کرنا پڑے گا جہاں پر انڈیا کا حسن ہے. تو اچھی چیز ہے کہ آپ لوگوں کے پاس مخطوطہ ہے. ہم خوش ہیں ذاتی طور پر کسی مخطوطے کو محفوظ کرنے کا سب سے آسان کون سا طریقہ ہے؟ مخطوطے کو محفوظ کرنے کے لیے سب سے آسان طریقہ کون سا ہے؟ ریزرویشن آپ ایک آدمی کے بس کی بات نہیں ہے, اس کو ریزرویشن اگر کسی کے گھر میں کچھ ہے مخطوطہ ہاں وہ سب سے بڑی ضرور کی قربت یہ ہوگی. اور اس کے ساتھ کیا کرنا چاہیے؟ جی ہاں دیکھیے مخطوطے کا جو ریزرویشن ہے وہ ایک پورا ایک پروسیس ہے. کیسا اس کو کاغذ کو آ کے جو ہے کلک کیا جائے, کیسے اس کو دھویا جائے, کیسے اس کو کیمیکل ایڈ کیا جائے, کیسے اس میں گوندے کو جو ہے جہاں پر سوراخ وغیرہ ہے وہ کیا جائے, کیسے اس کو جو ہے کیا کہتے ہیں تھوڑا سا جیسے وہ ہوتی ہے دہی ہوتی ہے وہ لگایا جائے, اس وقت پروسیس نہیں کر سکتے. یہ تو ایک فیکٹری کے کام ہوتا ہے کہ جس کو ٹریٹنگ آپ وہ کہتے ہیں. اس کے جو کام آپ کر سکتے ہیں وہ یہ کہ یہ جو پلاسٹک کی جو تھیلیاں نکلی ہیں یعنی جیسے صاف کریم جیسے اس میں تو اس میں رکھا جائے الگ الگ طور پر, ٹھیک ہے, اگر وہ بندھا ہوا ہے 16 سفے کا تو اس میں رکھ دیجیے اور اس کو ایک ٹھنڈی پلس کر دیجیے مردوں میں ٹھنڈا جیسے جیسے اگر آپ کے پاس 3 منزلہ وہ ہے تو بیسمنٹ میں رکھیے. اور کیونکہ ان لوگوں میں دیمک بھی ہوتی ہے جو کٹ جاتی ہے تو وہ ڈسنفیکٹ تو کرنا پڑتا ہے ہر چیز کو آپ کے لیے. تو یہی کام تو نہیں اس سے فینائل وغیرہ کر کے ایکشن نہیں ہوتا, لیکن یہ کیڑا نہیں آتا ہے جس سے وہ چیز کر سکتے ہیں آپ ان کو نکال کر اچھے مہینے میں بھی اس الماری کو صاف کیا جا سکتا ہے. تو جو کپڑے کو ہلدی میں جی سادے کپڑے کو ہلدی میں جی اس سے ہاں وہ ڈس ہوتی ہے. لیکن سب سے اہم چیز یہ ہے کہ اس کو ایک سینٹر کو دے دیجیے, سب سے بڑا کام یہ اس کو ایک سینٹر کو دے دیجیے اور اس پر آپ کو جو ہے اپنا آپ کو لکھ دیجیے کہ جیومیٹرک پائپس ہمیشہ کے لیے کیونکہ وہ آپ کا کام کا کیا ہوگا آپ رکھنا چاہتے ہیں ٹھیک کر دوں گا. لیکن یہ کہ اگر چاہیں تو یہ بہت بہت شکریہ آپ کا.
عالمین سوچ یافتہ عریب روحانیشور ڈاکٹر شریف فقی عادی صاحب جو آج کی عظیم آباد کی سرزمین پر تشریف لائے اور سفر کی کرنان کا احساس کیے بغیر اس قدیمی دینی علمی مرکز میں تشریف لے آئے. آپ حضرات نے مخلوقات کے حوالے سے ان کے کرامات اور رتبے کو ملاحظہ کیا جس سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ کسی ادارے میں موجود مخلوقات اس کی اتنی ادبی شان میں کس قدر چار چاند لگانے کا سبب بڑھا پاتی ہے. مدرسہ سلیمانیہ موجودہ میں موجود نادر مخلوقات کے سلسلے میں مجھے اپنے مختصر شہر میں کیا کرنا ہے اس کا ثبوت میں آہستہ آہستہ پیش کرنا چاہتا ہوں اور کر رہا ہوں. اس تحریک کا آغاز جناب سیدہ کی شہادت کے زمانے سے ہوا جس میں ہمارے پروفیسر محمد عابد حسین صاحب محمد عابد صاحب کے بقول ان کی 40 سال کی تمنا پوری کی. رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی بیگانے روزگار سے مجھے رسالت بیٹی حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا ایک لقب مبارکہ بھی ہے. اس لقب کا اثر ایک مہینے کے کم مدت میں آپ کے سامنے موجود ہے. کل شہادت کی مناسبت سے لگائی گئی ام الائمہ نمائش گاہ کتب پہ 4 دنوں تک قلمی کتابوں کی نمائش لگائی گئی تھی اور آج ان کے نئے فرزند ہمارے 10ویں امام حضرت علی النقی علیہ السلام اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد با شہادت کے پر مسرت موقع پر 5 رجب المشرف 1441 ہجری کو اتنے اہم موضوع پر اتنی اہم شخصیت کی موجودگی میں اتنا محبت طبیب خطبہ آپ کے سماعت فرمایا. یہ نام مبارکہ کی برکت کا اثر نہیں تو اور کیا ہے. یہ بات بھی اپنی جگہ پر مسلم ہے کہ جب خدا کسی سے اپنا کام لینا چاہتا ہے تو پھر اس کے لیے کسی خاص رتبہ اور منظر کی ضرورت نہیں ہے بلکہ ایک ادنا مخلوق مکڑی کے جانے سے خدا اپنے محبوب ترین بندے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد حفاظت کرا دے گا. مجھے اس بات کی خوشی ہے تو خدا نے یہ موقع مجھے حقیر سراپا تفصیل کو عنایت کیا کہ متعدد معتبر اداروں بالخصوص پٹنہ یونیورسٹی کے شعبۂ فارسی کے تعاون سے یہ عظیم الشان تاریخی پروگرام منعقد ہوا. مجھے بھرپور امید ہے کہ اس محترم مہینے اور اس پر مسرت تاریخ میں ہمارے ڈاکٹر فقی عابدی صاحب کی آمد اس مقصد کے لیے بھی فالے نیک ہوگی اور یہاں کی لائبریری ان کے جرامت مشاہد قلم سے بھی بہرامن ہوگی اور ان کے تعاون سے اس کتب خانے کے مخطوطات کے ڈیجیٹلائزیشن کا کام بھی ترقی کی راہوں کو طے کرے گا. خدا کسی سے کیا کام لے سکتا ہے وہ کس حد تک اسے کامیاب بنا سکتا ہے اس کی بہترین مثال ہمارے برگزیدہ مہمان ڈاکٹر فقی عابدی صاحب. شاید ہی آپ نے سنا ہوگا اس سے قبل کہ کوئی انسان سے طبابت کی دنیا کا ماہر ہو وہ بھی سرجن ڈاکٹر جس کا کام آپریشن کرنا اور اس کی فطرت اور شرش اتنی نازک اور موضوع ہو جائے کہ وہ انیس و طبیعت کے نازک و لطیف کلمات کی تشریح کرنے لگے اور نہ فقط انیس و طبیعت بلکہ غالب بفید مرشید جیسے نازک طبع شعرا کے اشعار و ایمان کا ماہر شمار کیا جائے. بھلا طبعات کی دنیا سے شعر و شاعری اور قرود و برادر کا کیا تعلق. لیکن یہ خدا ہے جس نے اس کام کے لیے ہمارے ڈاکٹر صاحب کو منتخب کیا. آپ پیشہ سے سرجن ڈاکٹر ہیں لیکن طبیعت میں اتنی لطافت ہے کہ پروفیسر نیر مسعود جیسے نیر عالم البشرا ثقافت آپ کے قدردان بلکہ پسینہ خواں تھے. آپ نے فارسی اور اردو ادب کی ایک ساتھ ایسی خدمت کی ہے کہ آپ کو مشاعر کیے رتبے معانی کا پر آور ہنرمند کہا جائے تو بے جانا ہوگا. برے صغیر کے مخطوطات کی اہمیت پر آپ کا عظیم و نقیب خطبہ خود آپ کی حمادانی کا ثبوت ہے. خود یہ کتب خانہ جو برے صغیر کا ایک چھوٹا سا جز ہے اس کے نادر مخطوطات ایک گرام تر سروایا ہے. آپ صرف ایک دیوانی جعفر تجلی کو بطور مثال دے دیجیے جس کے بارے میں پروفیسر ریاض صاحب نے کہا تھا کہ یہاں کے رسوے کو دیکھنے کے بعد
یہ اندازہ ہوتا ہے کہ جو دیوان جعفر بن علی کا شایع ہوا ہے اس کی دوبارہ تحقیق ضروری ہے۔ اسی طرح بیدی عظیم آبادی کا دیوان جو اس کتاب خانے کا ابتدائی مقبوضہ ہے، ایسا شاعر جو افغانستان کا قومی شاعر ہے، اسی ایک دیوان پر ترتیب کر کے جتنا عظیم سیمینار منعقد کیا جا سکتا ہے۔ عظیم آباد کی ذات افغانستان کے قومی شاعر کے عنوان سے پہچانی جاتی ہے، چونکہ بیدی عظیم آباد کے ہی ہے۔ اسی بات کو یہی ہمارے لیے عرض و اقبال کی بات ہے جس پر یہ مدرسہ ایک عظیم الشان سیمینار منعقد کر سکتا ہے۔ پر یہ سب دوستوں کی خدمت اور مشقت کا نتیجہ ہے جنہوں نے اپنی محنت و مشقت سے اس مدرسے کی بنیاد رکھی اور اس کے قدر و منزلت کے اضافے کے لیے ایسے قیمتی سرمایہ میراث کے طور پہ نسل نو کو فراہم کر دیا۔ اس کی حفاظت و قیام نو کے ساتھ اس کی نشر و اشاعت ہم سب کی ذمہ داری ہے، اور ان بزرگوں یعنی نواب الطاف حسین اور ان کی اہلیہ وجود نسا کو خراج عقیدت پیش ہو۔ آخر میں آنے والے تمام مہمان بالخصوص ڈاکٹر تقی عبدی صاحب کا تہ سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اس امید کے ساتھ کہ آئندہ جب کبھی شہر عظیم آباد میں تشریف آوری ہوگی تو اس دینی اور علمی ثقافتی ادارے کو اپنی محبتوں کے فانوس میں سجائے ہوئے ضرور قدم رجحا فرمائیں گے۔ خدا بند عالم اس محترم مہینے کے صدقے میں ہمیں وہ سب کچھ ادا کر دے جو وہ اس خالص بندوں کو جو اپنے خالص بندوں کو دینا چاہتا ہے۔ ہمارے ملک کی فضا کو ایک بار پھر خدا اپنا عمار سے اکرامی فرمائے اور جو لوگ شرک پسند عناصر کی مدد سے ملک کی گنگا جمنی تہذیب کو بگڑانا چاہتے ہیں، خدا ان کا شر ان کی طرف واپس لوٹا دے۔ ہمیں ایک دوسرے کے لیے جینے کا سلیقہ سکھاتے ہوئے اسے جلد از جلد اسے اکثر سے جلد بھیج دے، اس کے آنے سے ہمیں ایک دن کا بھی دور دورہ ہوگا اور امن امان امن و امان کا ابدی پرچم لہرائے گا۔ جرم و ظالم نابود اور مظلوموں اور کمزور بنا دیے گئے لوگوں کی حکومت ہوگی اور پھر دنیا جن سامان دور باہر ہو جائے گا۔ ہم سبھی کے شکر گزار ہیں جو قیمتی وقت آپ نے دیا۔ آخر میں ایک شعر آپ کی زبان ایک شعر کے بعد ختم کرنا چاہتا ہوں۔ ایک پتھر کی بھی تقدیر سمجھ سکتی ہے، ایک پتھر کی بھی تقدیر سمجھ سکتی ہے، شرط اتنی ہے کہیں سے کرنا چاہیے۔